अस्सलाम वालेकुम। तो गाइस क्या हाल है? हाँ गाइस, तो काफ़ी लोगों के ये ग्लिच हो जाता है कि साउंड नहीं आती, कई लोगों को ये जो मैप है, रिसोर्सेज वगैरह ये डाउनलोड नहीं आते, और बहुत सारे वैसे भी बहुत सारे ग्लिच होते हैं। इनको सेट करने के लिए आपने सबसे पहले जाना है मोबाइल की सेटिंग में। उसके बाद एप्लीकेशन मैनेजमेंट में, सब फ़ोन में अलग अलग होगा, चेक कर लेना आप। और उसके पास पबजी मोबाइल को सर्च करना है, और इसमें आपने जाना है स्टोरेज एंड कैचे में, और यहाँ से आपने क्लियर कैचे कर देना है। क्लियर स्टोरेज कभी भी नहीं करना, नहीं तो सारा डाटा क्लियर हो जाएगा आपका। इसके बाद आपने पबजी को रिस्टार्ट करना है। इंशाल्लाह ये ग्लिच आपको दोबारा नहीं आएंगे और गेम प्रॉपर चलना शुरू हो जाएगी। और जब भी आपको ये ग्लिच आए तो ये कैचे क्लियर कर दिया करें, कोई मसला इंशाल्लाह नहीं आएगा। ओके, गुड बाय।